Friends, welcome back to my channel Learn and Fun with Jyoti. So in today's video I will tell you कि आप कैसे अपने बच्चों को वॉवल्स सिखा सकते हैं जिससे आप साउंड की हेल्प से उनको 3 लेटर वर्ड्स रीड करना सिखा सकते हैं। ये आप नेक्स्ट स्टेप है जब आपके बच्चों को अच्छे से कैपिटल एंड स्मॉल लेटर्स आ जाए। उसके बाद आप अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें। सो आज हम वॉवल्स में सीखेंगे कि 5 लेटर्स होते हैं, 5 वॉवल्स होते हैं हमारे अल्फ़ाबेट्स में, जिनके 2 साउंड्स होते हैं, शॉर्ट वॉवल साउंड एंड लॉन्ग वॉवल साउंड। शॉर्ट वॉवल साउंड में उनके फोनिक साउंड आते हैं, जैसे कि ए का आ, ई का ए, आई का ई, ओ का ओ, यू का अ। शॉर्ट वॉवल में इनके फोनिक साउंड आते हैं। फॉर एग्जाम्पल प को पी का क्या साउंड होता है, प ई न, पिन। लॉन्ग वॉवल्स में इनका खुद का साउंड होता है, आई की आवाज़ आई ही होती है, तो फिर ब आई ट, बाइट। सो इनके कुछ रूल्स हैं बिफोर स्टार्टिंग दिस। इससे पहले आपको अपने बच्चों को ये ज़रूर सिखाना है रूल्स फॉर शॉर्ट वॉवल्स। शॉर्ट वॉवल्स में अगर कोई आपका अल्फ़ाबेट ऐसा है जिसका लास्ट का लेटर कॉन्सोनेंट है, लास्ट का लेटर कॉन्सोनेंट है, तो जो पहला साउंड है उसका शॉर्ट साउंड में क्या आएगा, इसका फोनिक साउंड पढ़ोगे आप। क आ प कैप, ड र ड्र ई क ड्रिंक, आई की आवाज़ ई, ड्र ई क ड्रिंक। अगर किसी वर्ड में 2 वॉवल्स हैं तो पहला जो वॉवल है उसे आप जो पहला अल्फ़ाबेट है, पहला वॉवल है, आप उसे उसके फोनिक साउंड से पढ़ेंगे। आ, ए की आवाज़ आ, एब्स्ट्रैक्ट। यू की आवाज़ अ, अम्ब्रेला, अम्ब्रे ए ला, अम्ब्रेला। तो पहला लेटर जो पहला साउंड है उसे आप लंबा पढ़ेंगे। रूल्स फॉर लॉन्ग वॉवल। अगर लॉन्ग वॉवल्स के लिए क्या रूल होता है, अगर आपका लास्ट वाला लेटर जो है वो वॉवल है, ई है, तो वो साइलेंट हो जाता है। फॉर एग्जांपल ब, आई की आवाज़, इसमें जो लॉन्ग वॉवल्स होते हैं उनका खुद का ही साउंड होता है, आई की आवाज़ आई ही होती है। ब आई ट, बाइट, इसमें ई की आवाज़ नहीं आई है। स ए म, सेम, ए म, सेम। अगर 2 वॉवल्स टुगेदर, एक साथ अगर 2 वॉवल्स हैं किसी वर्ड में, तो जो पहला लेटर है उसका आवाज़, उसकी साउंड ज़्यादा आएगी। र ए न, रेन। सो ये साइलेंट हो जाता है, नेक्स्ट वॉवल साइलेंट हो जाता है। ट ई म, टीम, जिसमें आपको पता है कि इसकी साउंड नहीं आ रही है। नेक्स्ट, सो अब हम बात करेंगे शॉर्ट ए एंड लॉन्ग ए साउंड पे। तो ये जो शॉर्ट ए है ये फोनिक साउंड होगा, जिसमें ए की आवाज़ ए होती है। आ न, मैन। प आ न, पैन। क आ न, कैन। ब आ न, बैन। फ आ ट, फैट। ब आ ड, बैड। ड आ ड, डैड। ज आ म, जैम। एट मैट। आप अपने बच्चों को मिडिल लेटर लिखकर उनको स्टार्टिंग और एंड का लेटर खुद लिखकर सीवीसी वर्ड्स फॉर्म करने का तरीका भी बता सकते हैं। अब आते हैं लॉन्ग ए पे, जिसमें उनका खुद का साउंड होता है। ए क, मेक। मैंने आपको बताया था इससे पहले रूल्स में कि अगर लास्ट वाला लेटर ई होता है तो वो साइलेंट हो जाता है, जैसे कि ए क, मेक। ग ए म, गेम। ब ए क, बेक। ड ए ट, डेट। फ ए स, फेस। क ए स, केस। ए ट, मेट। न ए म, नेम। क ए क, केक। स ए म, सेम। ह ए ट, हेट। ए ट, लेट। नेक्स्ट लेटर इज ई। ई की क्या साउंड होती है, ए। ब ए ड, बेड। र ए ड, रेड। व ए ड, वेड। ड ए न, डेन। ह ए न, हैन। प ए न, पेन। ट ए न, टेन। ए न, मैन। ब ए ग, बैग। ए ग, लेग। प ए ग, पैग। ब ए ट, बेड। नेक्स्ट इज लॉन्ग ई, जिसमें उसका खुद का साउंड होता है। ए ट, मीट। ब ई न, बीन। प ई न, पिन। प ए न, पेन। ट ई म, टीम। न ई ट, नीट। ड ई ल, डील। ह ई ल, हील। र ई ड, रीड। देखिए इसमें जो जब 2 वॉवल्स एक साथ होते हैं तो पहले लेटर की आवाज़ आती है, नेक्स्ट की साइलेंट हो जाता है। र ई ड, रीड। ब ई म, बीम। स ई ल, सील। फी। प ई ल, पील। नेक्स्ट इज आई। आई का साउंड ई। ब ई ड, बिड। ड ई ड, डिड।
h I d hid, k I d kid, I d lid, b I g big, p I g pig, d I g dig, v I g wig, d I m dim, h I m him, r I m rim, ब ई न बिन। नाउ लॉन्ग आई जिसमें उसका अपना साउंड होता है। ट आई की आवाज़ आई ही होती है। ट आई म टाइम। ई का साउंड इसमें साइलेंट है, ई की आवाज़ नहीं आ रही है। ट आई म टाइम, म आई न माइन, ह आई क हाइक, फ आई क फाइक, सॉरी आई न फाइन, र आई स राइस, ब आई क बाइक, ल आई व लाइव, र आई प राइप, स आई ज साइज, ब आई ट बाइट, न आई न नाइन, स आई ड साइड, ट आई ड टाइड। नाउ ओ लेटर। ओ किस क्या साउंड होती है? अ। क अ ब कॉब, ज अ ब जॉब, ट अ ब टॉब, म अ ब मॉब, र अ ब रॉब, ड अ ग डॉग, फ अ ग फॉग, ट अ ग टॉग, अ ग लॉग, क अ प कॉप, ह अ प हॉप, म अ प मॉप। लॉन्ग ओ जिसमें ओ का अपना साउंड होता है। हो एच ह, ओ प हो, ई विल बी साइलेंट। ब ओ ट बोट, न ओ स नोज, व ओ ट वोट, को ओ न कोन, न ओ ट नोट, प ओ ल पोल, म ओ प मोप, म ओ ड मोड, न ओ प नोप, ओ न लोन, स ओ क सोक। नाउ दिस इज द लास्ट वन। यू का साउंड अ। ब अ ट बट, क अ ट कट, ह अ ट हट, न अ ट नट, ब अ ग बग, न अ ग मग, र अ ग रग, ब अ ड बड, म अ ड मड, क अ प कप, य अ प यप, क अ ब कब। लॉन्ग यू साउंड जिसमें लास्ट वाला लेटर ई है, सो ई विल बी साइलेंट। सी की आवाज़ क भी होती है और स भी होती है, इस पर भी मैं आगे वीडियो बनाऊंगी। आप यहाँ पे ये समझे। क अ क क्यू, क्यूट क्यूट, यूट म्यूट, ब्ल यू ब्लू, ट्र यू ट्रू, क्यू क यू ब क्यूब, जू ज यू न जून, फ्ल ट फ्लूट, र उल रूल, ह यूज ह्यूज, ट ह्यूब ट्यूब, यूज फ्यूज। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। और भी वीडियोस के लिए प्लीज़ लाइक माई चैनल। थैंक यू। थैंक्स फॉर वॉचिंग।